ये एक उषा का जो राइस मिल का एक मिनी वर्जन है। राइस मिल का ये मशीन, ये इंजन आपका 4 स्टॉक सिलेंडर के साथ है। ये थोड़ा ख़राब हो गया है। इसका जो ये एयर फिल्टर, जो एयर क्लीनर था वो ख़राब हो गया था, तो इसके बदले वो उधर गंदगी अंदर जाके ख़राब हो गया है सब। इसका तेल का लाइन जो है, फ्यूल का लाइन जो है वो भी ख़राब हो गया है। उसे जाम हो गया है, जाम लग गया है, तो और जंग भी थोड़ा थोड़ा खा रहा है। अभी हम लोग इसको रिकवर करेंगे, तो रिकवर के पहले थोड़ा हम लोगों को दिखाया है। ये उषा का मॉडल है आपका, उषा का ये मॉडल है UL 4000 SC DLX डीजल इंजन है। इसका जो हॉर्स पावर है तो वो है 4 HP पर 2.94 किलोवाट एट 2600 RPM। और फ्यूल इसका है, फ्यूल है SHD फ्यूल टाइप जो है। और लूब ऑयल इसको 30 to 40 चाहिए इसको। इसका जो ग्रॉस वेट है, इसका SFC है 272 ग्राम पर kWh। गवर्निंग क्लास B1 इसका ये मॉडल है। अभी इसको हम लोग रिकवर करने के लिए जा रहे हैं। खोला है, मुझे भी इतना मालूम नहीं है, लेकिन हाँ हम लोग ये बनाते हैं। इसको अभी हम रिपेयर करेगा, तो इसको साफ़ किया है, तो फिर भी अंदर बहुत गंदगी है। ये जो मशीन का जो मालिक है ना, वो बहुत ख़राब करके रखा है। उसका जो जगह है वो ख़राब है, तो हम आप काम पर लगे हैं, तो 2-3 दिन में ये फिट हो जाएगा। अच्छा, चलिए, नमस्कार।